आज हर एक आम इंसान के पास कुछ भी नहीं है खोने के लिए। पाने के लिए सब कुछ है लेकिन खोने के लिए कुछ भी नहीं है। इसलिए एक आम इंसान से ज़्यादा मजबूत कोई इंसान नहीं है। एक आम इंसान से करोड़पति लखपति कोई इंसान नहीं है, क्योंकि उसके पास खोने को कुछ नहीं है। हर कोई दुनिया में व्यक्ति कोई करोड़पति बना बैठा है, कोई अरबपति बैठा है, कोई मिलियन डॉलर लेके बैठा है, लेकिन हम मिडिल क्लास के पास क्या कुछ है खोने के लिए? कुछ भी तो नहीं है। हम अपने घर तक नहीं चला पाते हैं, हमारे पास इतनी संपत्ति नहीं है कि हम अपने माँ बाप का इलाज करवा पाए, हमारे पास इतना धन नहीं है कि हम अपने बच्चों का अच्छे स्कूल में एडमिशन करवा पाए, हमारे पास इतना धन नहीं है कि हम डोनेशन देकर अच्छे कॉलेज में दाखिला करा पाए, हमारे पास इतना धन नहीं है कि हम अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खिला पाएँ। तो फिर हमारे पास खोने के लिए क्या है? बताइए, खोने के लिए क्या है? खोने के लिए हमारे पास कुछ भी नहीं है और पाने के लिए सब कुछ है।